सो हे गाइस एंड वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका बजट है 50 से 60 हज़ार रुपये का और आप सोच रहे हो एक गेमिंग पीसी बिल्ड करो, तो यूजुअली मिलता क्या है? 1080p गेमिंग पीसी और बहुत बहुत रेयर कंडीशंस में एक 2K गेमिंग पीसी। लेकिन क्या हो अगर मैं आपसे कहूँ या 50 से 60 हज़ार के बजट में एक 4K गेमिंग पीसी बना सकते हैं जो कि पुराने गेम जैसे GTA 5 को अल्ट्रा सेटिंग्स में चलाएगा एट 4K रेजोल्यूशन, और नए नए गेम जैसे बैटलफील्ड इनको ही 4K पे चलाएगा एट मीडियम टू हाई सेटिंग्स। सो गाइज वेलकम, स्टार्ट करते हैं। सो गाइज मैंने इसमें बेंचमार्क भी इंक्लूड किया है और यहाँ पे मैं आपको टाइम स्टैम्प्स दिख रहे होंगे, वहाँ से आप जाके देख सकते हो कैसा परफॉर्म करता है। कर लेते हैं हमारे पहले पीसी कंपोनेंट जो कि है हमारा प्रोसेसर। तो प्रोसेसर में लिया है गाइज मैंने i5 9400F जो कि आपको ऑफलाइन मार्केट में 11,500 से 600 का मिल जाएगा। वेदर मैंने लिंक यहाँ पे दे दिया है, अगर आप ऑनलाइन खरीदते हैं तो वो 12,500 के अराउंड मिल जाएगा। मदरबोर्ड में गाइज मैंने चूज़ किया है गीगाबाइट का गेमिंग HP जो कि ऑफलाइन आपको 5,200-300 का मिलेगा और ऑनलाइन 5,800-700 का मिल जाएगा। तो गाइज मैंने यहाँ पे चूज़ किया है XPZ का 8GB का रैम 24 मेगाहर्ट्ज़ पे रन करने वाला है जो कि आपको 3100 रुपये का मिल जाएगा। 2 स्टिक्स आपको खरीदनी है 6,200, इससे अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा अगर आप 2 स्टिक्स खरीदते हैं तो। वैसे तो आप GB रैम वाला भी नहीं ले सकते हैं, और अगर आप और पैसे बचाना चाहते हैं तो फिर आप विदाउट हीट सिंक वाला भी ले सकते हैं, लेकिन RGB लुक चाहिए यार 4K गेमिंग पीसी बिल्ड कर रहे हैं। हार्ड ड्राइव में चूज़ किया है गाइज मैंने WD का ब्लू 1TB। SSD हम नहीं ले रहे हैं क्योंकि हमारा बजट बहुत हाई हो जाएगा। HDD की गाइस प्राइस है 27 से 2800 के। वेदर मार्केट में इसके प्राइस बहुत फ्लक्चुएट होते रहते हैं, तो आप देख लेना आपको कितने में मिलता है। और सप्लाई यूनिट में मैंने चूज़ किया है गाइस कूलर मास्टर 700 एलीट का पावर सप्लाई जो कि आपको 5,000 के अराउंड मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको अपने जिज्ञासु मन को संतुष्टि प्रदान करनी है तो आप और हायर वेरिएंट के साथ भी जा सकते हैं। तो जो हम GPU यूज़ कर रहे हैं उसमें 700 की रिकमेंडेशन है और 700 आई थिंक सफिशिएंट है। बट लेकिन अगर आपके पास बजट है, आप चाहते हो मुझे तो अपने जिज्ञासु मन की सेटिस्फैक्शन करनी है, तो फिर आप जा सकते हो ब्रोंज सर्टिफाइड या फिर गोल्ड, आपका जितना बजट है। कैबिनेट में मैंने चूज़ किया है गाइस कॉर्सर कार्बाइड 1 जो कि IG ने अपने वीडियो में यूज़ किया था, और मुझे उतना खास तो लगता नहीं, बट मैंने रिकमेंड कर दिया क्योंकि वो उसका प्राइस जो है बहुत कम चल रहा है। आई थिंक 2300 चल रहा है, तो वो काफ़ी अच्छा रहेगा इस वीडियो में। अब गाइस हमारे आखिरी कंपोनेंट की बात करते हैं जो कि हमारा GPU में मैंने लिया है वेगा 64 जो कि आपको वेदांत कंप्यूटर्स में अभी फ़िलहाल 27 का मिल रहा है, लेकिन जब सेल लगती है तो वो आपको 23,500 एंड 24 के बीच में मिलता है। आप MD कंप्यूटर्स भी ले सकते हैं, और अगर आप अभी लेना चाहते हैं तो आपको अभी 27,000 में मिलेगी। अगर आप चाहते हो कि हमको अपडेट्स मिलते रहें कि कब 24,000 है, तो मेरे इंस्टाग्राम ID पे आप फॉलो कर सकते हो। मैं वहाँ पे दे देता हूँ कि अभी सेल चल रही है MD कंप्यूटर्स या वेदांत कंप्यूटर्स पे, तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, मैंने अपना इंस्टाग्राम ID दे दिया है उसमें। पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर देना कि हम आपके लिए ऐसे डेली क्रिएटिव पीसी बिल्ड्स लाते रहते हैं। आप खुद ही देख रहे हो 4K गेमिंग करा दी भाई आपको 60 हज़ार के अंदर में, तो सब्सक्राइब